बाकी इन बच्चों के पर मैंने बांध दिए क्योंकि ये बार बार चढ़ के ऊपर जो तोते हैं उनका दाना खा रहे होते हैं, तो इनके पर मैंने बांध दिया। ये इनका बाप है और ये दो बच्चे हैं। ये माशाल्लाह से काफ़ी बड़े हो चुके हैं, प्रॉपर कबूतर ही बन गए। तो एक ये वाला है और एक ये ब्लैक वाला है। तो इनके मैंने पर बांध दिए, ये ऊपर चढ़ के दाना खा रहे होते हैं। अच्छा, इनके जो भाई आए हैं वो भी सेम इन्हीं की कलर के हैं। ये देखें, ये बैठे हुए, और ये भी सेम जो है ना वो इसी कलर के हैं, दोनों के दोनों।